हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। और आज आप सभी के सामने मैं टाइपिंग के लिए कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स लेके आया हूं। अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है और आप भी चाहते हैं टाइपिंग सीखना, तो आप इस तरीके का छोटा सा सस्ता सेटअप इस्तेमाल कर सकते हैं टाइपिंग सीखने के लिए। और देख सकते हैं मेरे पास यहाँ मोबाइल का डिस्प्ले है और साथ में मैंने इसमें कीबोर्ड कनेक्ट करा है। ये जेब्रोनिक्स की तरफ से कीबोर्ड रहेगा, 200 रुपये का कीबोर्ड का प्राइस है। तो बताऊंगा आपको कि किस तरीके से आप ऐसा टाइपिंग कीबोर्ड इस्तेमाल करते हुए टाइपिंग सीख सकते हैं। इस वीडियो में आप सभी के लिए दो तरीके के ट्यूटोरियल मैं लेके आया हूं। एक आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर टेक्स्ट अवेलेबल रहेगा और दूसरा हम हार्ड कॉपी को देखते हुए टाइपिंग टेस्ट करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से आप अपना टाइपिंग टेस्ट सीख सकते हैं। और सॉरी मेरे जी हाँ, आप इस तरीके से टाइपिंग टेस्ट सीख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप इस बॉडीनेट बोर्ड के जो कलर के एग्ज़ाम्स होते हैं उसे क्वालिफाई करें, तो इस तरीके से आप टाइपिंग टेस्ट घर पे सीख सकते हैं बहुत ही आराम से। और ये जो है ऑनलाइन टाइपिंग ट्यूटर मैंने इस्तेमाल किया है। और देख सकते हैं कितने इजीली आप घर पे टाइपिंग टेस्ट रोज़ ही लगा सकते हैं। 10 या 15 मिनट का टाइपिंग टेस्ट। और बहुत ही सस्ता कीबोर्ड है ये, 200 रुपये के अराउंड आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। और फ़ोन तो आप सभी के पास अवेलेबल होता ही है। आपको जो सबॉर्डिनेट बोर्ड में लिखना होता है, 30 वर्ड लिखने होते हैं 95% एक्यूरेसी के साथ, एज पर माई आइडिया। जहाँ तक मुझे पता है कि आपको लिखने होते हैं इतने वर्ड। तो देख सकते हैं कि आप कैसे मैं टाइपिंग कर रहा हूँ। और आप भी इस तरीके से टाइपिंग घर पे ही सीख सकते हैं बिना कंप्यूटर के। दोस्तों बहुत ही आसान है इस तरीके से टाइपिंग घर पे सीखना। आप देख सकते हैं ये जो ऑनलाइन वेबसाइट यूज़ कर रहा हूँ मैं, स्पीड टाइपिंग ऑनलाइन वेबसाइट है। और आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे कि बहुत ही सस्ते सेटअप में बिना आपको टाइपिंग कंप्यूटर किट के इस्तेमाल किए हुए आप टाइपिंग घर पे ही रोज लगा सकते हैं। बहुत ही सस्ता और सरल तरीका है ये घर पे टाइपिंग टेस्ट लगाने का। 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट सबॉर्डिनेट बोर्ड की तरफ से कंडक्ट कराया जाता है। यानी 10 मिनट तक आपको की स्ट्रोक टाइप करने होते हैं। अगर आपका पैराग्राफ कंप्लीट हो भी जाता है तो आपको अगेन पैराग्राफ शुरू करना पड़ता है, अगर आप 10 मिनट से पहले पैराग्राफ पूरा कर देते हैं। देख सकते हैं इसमें अभी तक जो है एक्यूरेसी है 90% के अराउंड आ चुकी है। और जितना लंबा टेक्स्ट रहेगा उतनी ही जल्दी एक्यूरेसी बढ़ती जाएगी। तो इसे हम अभी स्टॉप करते हैं। और दूसरा तरीका रहता है अगर आप हार्ड कॉपी को देख के टेक्स्ट टाइप करते हैं। तो चलिए इस तरीके को भी आपको बता देता हूं कि किस तरीके से आपको वहां पे टेक्स्ट टाइप करना होता है। तो हम प्रैक्टिस बंद करेंगे इसमें। तो मैं जो है वेबसाइट चेंज करूंगा यहाँ से। और आप देख सकते हैं कि फिर किस तरीके से आप हार्ड कॉपी के थ्रू प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे मैंने जो है वेबसाइट चेंज कर दिया है और हम पहुंच चुके हैं टेक्स्ट एडिटर पे। और आपको जो है अपना हार्ड कॉपी अपने कीबोर्ड के पास में रखना है और आप इसे इस तरीके से सेटअप कर सकते हैं। और देखिए अब आपको जो है सिर्फ टेक्स्ट की तरफ देखना है। पहले आप जो मैंने तरीका आपको बताया है उस तरीके से टाइपिंग सीखे 15-20 दिनों में। और फिर नेक्स्ट दिनों में आप इस तरीके से हार्ड कॉपी को देख के प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी हो जाएगी और एक्यूरेसी भी बहुत ही बढ़िया हो जाएगी। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अब मैं आपको टाइपिंग करके बताता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अगर आप हार्ड कॉपी को देख के टाइप कर रहे हैं तो आपको इस तरीके से लिखना होगा।
तो दोस्तों ये रहा हमारे पास टेक्स्ट और जो हमने टाइप किया है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमने क्या टाइप किया है। और उम्मीद है आप सभी को जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप भी चाहते हैं इस तरीके का सेटअप परचेज करना तो आप परचेज कर सकते हैं और घर पे ही अपना टाइपिंग टेस्ट इंप्रूव कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें।